हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल स्टडी इन्फो। आज की इस वीडियो में हम लोग NVS LDC के टाइपिंग टेस्ट रिलेटेड जितने भी क्वेरीज़ हैं उसका आंसर देने का कोशिश करूंगा। और जो लोग टाइपिंग टेस्ट का प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इस वीडियो में मैंने बहुत सारे इंफॉर्मेशन टाइपिंग टेस्ट रिलेटेड कवर किए हैं। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। एंड जो लोग इस चैनल से नए जुड़े हैं सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो एंड शेयर कर दो फ्रेंड्स के साथ। ओके, चलिए हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिफोर पॉइंट्स जानने से पहले हम लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देख लेते हैं कुछ। ये मैंने 2019 का NVS का ऑफिशियल जो एडवर्टाइजमेंट था उससे एक पार्ट लिया है, और ये पेज नंबर 10 का पार्ट है। सो आप इसमें देख सकते हो कि LDC के लिए इंसेंशियल क्वालिफिकेशन जो था, जिसमें 1 नंबर का जो ऑप्शन है उसमें आप देख सकते हो कि मिनिमम स्पीड ऑफ 30 वर्ड्स पर मिनट इन इंग्लिश एंड 25 वर्ड्स पर मिनट इन हिंदी टाइपिंग। ओके, और एक और चीज़ है यहाँ पे कि 10,500 का KDPH होना चाहिए, यानी की डिप्रेशन पर आवर। इसको मैं ऑन एवरेज ऑफ 5 कीज डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड। तो ये KDPH को मैं आगे एक्सप्लेन कर दूंगा कि ये क्या होता है, और इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। सो एंड सेकंड जो पॉइंट देखने लायक है, ये नोट में आप देखो। सेकंड पॉइंट ये जो है, इसमें कहा गया है कि द अपॉइंटिंग अथॉरिटी, आप इसको देख सकते हो, द अपॉइंटिंग अथॉरिटी shall decide each time depending upon the requirements whether the typing speed should be in English और हिंदी। ठीक है, तो ये कह रहा है कि अपॉइंटिंग अथॉरिटी जो है वो डिसाइड करेगा कि जो टाइपिंग टेस्ट होगा इंग्लिश में होगा कि हिंदी में होगा एज़ पर द रिक्वायरमेंट। तो ये नोटिस में दिया हुआ था 2019 के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में। तो आप इसको देख सकते हो, इसको मैंने लिया है क्योंकि इसमें इंफॉर्मेशन था। और नाउ हम लोग आते हैं, सॉरी, नेक्स्ट स्लाइड पे। इस स्लाइड में हम ये भी एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन है लास्ट ईयर का, जो कि स्किल टेस्ट का जो रिज़ल्ट आया था, स्किल टेस्ट हो गया था, डेट आप देख सकते हो, रिज़ल्ट आया था, उसका नोटिस है। ये नोटिस मैंने इसलिए लिया है बिकॉज़ इसमें एक पॉइंट है जिसको मतलब देखना पड़ेगा, और जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये आप पॉइंट को देख सकते हो। बेस्ड ऑन द परफॉर्मेंस इन द ऑनलाइन CBT, कैंडिडेट्स हैव बीन शॉर्टलिस्टेड फॉर द स्किल टेस्ट यहाँ पे इन द रेशियो ऑफ 1:5 ऑफ द वैकेंसी एडवर्टाइज। ओके, तो यानी कि जो लास्ट ईयर था 1:5, यानी कि 1 वैकेंसी पे 5 कैंडिडेट को सेलेक्ट किया था फॉर द स्किल टेस्ट। ठीक है, तो आप लास्ट ईयर का ये देख सकते हो नोटिस। बट इसका ये मतलब नहीं है कि इस बार भी 1:5 ही लेगा, क्योंकि ऑफिशियल जो नोटिस है, एडवर्टाइजमेंट है, उसमें ऐसा कुछ दिया हुआ नहीं है। तो इस बार मे बी 1:10 भी ले सकता है। तो ये आगे इन्फॉर्मेशन या नोटिस आएगा उसमें क्लैरिफाई हो जाएगा। बट ये एक ओवरव्यू था, मैंने दिखा दिया कि मतलब एक वैकेंसी पे 5 कैंडिडेट को सेलेक्ट किया था लास्ट ईयर फॉर द स्किल टेस्ट। नाउ कम टू द नेक्स्ट। ये भी एक नोटिस है, ऑफिशियल नोटिस है लास्ट ईयर का, आप देख सकते हो। यहाँ पे नवोदय विद्यालय समिति है, और ये 15/5/2018 है। ठीक है, इस नोटिस को मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ये नोटिस है और लैंग्वेज सिलेक्शन फॉर द स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट के लिए जो लैंग्वेज सिलेक्शन करना था उसका एक नोटिस आया था लास्ट ईयर, और इसमें आप देख सकते हो कि ये जो स्टार्ट हुआ था लैंग्वेज सिलेक्शन के लिए वो 15/5/2018 को था, एंड क्लोजिंग टाइम था इसका 22/5/2018। ठीक है, तो लास्ट ईयर नोटिस आया था लैंग्वेज सिलेक्शन के लिए, स्किल टेस्ट के लिए। सो इस बार भी नोटिस आएगा डेफिनेटली। नाउ एक और चीज़ देखने लायक है कि आप देख सकते हो कि यहाँ 15/5/2018 है, और वो जो एग्ज़ाम हुआ था लास्ट ईयर, रिटन एग्ज़ाम, वो हुआ था जैन में।
और ये है मई, विच मीन्स कि अप्रोक्स 4 मंथ्स का टाइम मिला था लास्ट ईयर फॉर द मतलब एग्ज़ाम जिस दिन हुआ था उससे, और नोटिफिकेशन जो आया था इसका स्किल टेस्ट का उस समय। तो अप्रोक्स आपको मिनिमम कम से कम 3 मंथ्स तो मिलता ही है स्किल टेस्ट के लिए, बिकॉज प्रोसेस है तो टाइमिंग लगता है। अभी एग्ज़ाम चल ही रहा है, फिर उसका आंसर की आएगा, फिर आंसर की पे ऑब्जेक्शन होगा, फिर रिज़ल्ट आएगा, फिर बहुत सारे मेथड हैं। तो मिनिमम आपको 3 मंथ्स तो स्किल टेस्ट के लिए, जब से आपने एग्ज़ाम दिया सेक्शन से उस समय से आपको मिलेगा ही मिलेगा। सो ये भी एक पॉइंट था। इस नोटिफिकेशन में एक और पॉइंट है नोटिस में जो कि देखने लायक है। ये 7th नंबर आप देख सकते हो। लास्ट ईयर जो ये नोटिस आया था लैंग्वेज सिलेक्शन में, उसमें लिखा था कि हिंदी के लिए देवनागरी फ़ॉन्ट चलेगा। तो आप इससे एक मतलब आप देख सकते हो कि लास्ट ईयर देवनागरी था, तो मे बी इस बार भी देवनागरी होगा। और एक जब वो नोटिस रिलीज़ करेंगे फॉर द स्किल टेस्ट, उसमें वो क्लियरिफाई कर देंगे। लेकिन जब नोटिस आता है उससे स्किल टेस्ट के एग्ज़ाम में सिर्फ 1 मंथ का गैप रहता है। तो ऑन दैट उसमें जो 1 मंथ में अच्छा प्रिपरेशन करना, जितना क्राइटेरिया मिनिमम चाहिए वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट काम हो जाता है। सो आप लोग इसका प्रिपरेशन जो है एग्ज़ाम, अगर आप लोग लग रहा है कि सेफ स्कोर सेफ अटेम्प्ट आप लोग का उतना तक आ रहा है जितना मैंने वीडियो में बताया था, सो आप लोग टाइपिंग टेस्ट का प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दो। और एक और वन थिंग और कि रही बात इन विच लैंग्वेज, तो आप दोनों लैंग्वेज में प्रैक्टिस करो। और जब भी नोटिफिकेशन आएगा, दिस इज़ वेरी हेल्पफुल फॉर ऑल ऑफ़ यू, जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो आप अगर बाई चांस वो सिलेक्शन कहेगा कि सिलेक्शन करना है लैंग्वेज का, तो आप उस लैंग्वेज में फिर आप टोटल अपने आप को मूव कर देना, एंड आपके लिए वहाँ पे बेटर हो जाएगा। सो आप ऐसा करो और इंग्लिश और हिंदी का दोनों का टाइपिंग प्रिपरेशन करो, ठीक है। बिकॉज़ लास्ट टाइम में 1 मंथ में जो टाइपिंग का प्रिपरेशन फुल्ली प्रिपरेशन मिनिमम क्राइटेरिया करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। नाउ हम लोग आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। अब इस स्लाइड में हमने इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को लिया है जो कि टाइपिंग टेस्ट के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, और इसको आप पॉइंट्स को देखें। पहला पॉइंट जो है, लास्ट ईयर पैसेज वाज हार्ड। लास्ट ईयर जो पैसेज था वो हार्ड था, बिकॉज वहाँ पे जो फुल स्टॉप और कॉमा का यूज़ ज़्यादा हुआ था पैसेज में, नंबर्स का भी यूज़ हुआ था जो कि हार्ड बना दिया था। और आप एक चीज़ है कि अगर आप फुल स्टॉप दोगे तो उसके बाद वाला लेटर जो है वो कैपिटल में होगा, वर्ड का लेटर, तो जो कि थोड़ा सा पैसेज को डिफ़िकल्ट बना दे रहा था, ठीक है। तो ये था एक पॉइंट। सेकंड पॉइंट था कि नोटिफिकेशन आया था लास्ट ईयर लैंग्वेज सिलेक्शन का, तो इस बार भी नोटिफिकेशन बिल्कुल आएगा। नाउ थर्ड है स्किल टेस्ट ओनली क्वालिफाइंग नेचर। स्किल टेस्ट जो था क्वालिफाइंग इन नेचर था, और नेचर है अभी नोटिस के अकॉर्डिंग। और बट इसका ये मतलब नहीं है कि आप इसके क्राइटेरिया, जो मिनिमम क्राइटेरिया है इंग्लिश 30 वर्ड्स और हिंदी 25 वर्ड्स, ठीक है, इसको आप फुलफ़िल ना करो। आपको इसको फुलफ़िल करना पड़ेगा, नहीं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे एग्ज़ाम से। सो दिस इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ फोर्थ पॉइंट जो है हिंदी फ़ॉन्ट। तो फ़ॉन्ट जो लास्ट ईयर यूज़ हुआ था वो देवनागरी हुआ था, ये आप देख सकते हो। और इस बार भी चांसेस देवनागरी के ही हैं बहुत ज़्यादा। सो आप इसी पे ज़्यादा प्रिपरेशन करो। नाउ फिफ्थ पॉइंट है अप्रॉक्स 3 मंथ्स टाइम फॉर द स्किल टेस्ट। लास्ट ईयर आफ्टर द एग्जामिनेशन जो रिटन एग्ज़ाम हुआ था एंड नोटिफिकेशन आया था, उसके बीच में 4 मंथ्स का गैप मिला था। तो हम लोग मान सकते हैं कि 3 मंथ्स का टोटल प्रोसेस होने में स्किल टेस्ट के लिए हम लोग को टाइम मिल जाएगा।
ठीक है। नाउ हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में आते हैं। कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसको भी कवर कर लेते हैं। जैसे कि ये जो 6 पॉइंट है इसको मैंने पहले ही बता दिया, सो सॉरी फॉर दिस। और 7th पॉइंट है KDPH, जो कि मैं पहले बोला था कि मैं उसको एक्सप्लेन करूँगा। KDPH जो होता है वो की डिप्रेशन पर आवर होता है, ठीक है। विच मीन्स कि आप 1 घंटे में कितना स्टॉक, कितने बार की को प्रेस करते हो। तो जो मिनिमम वहाँ पे क्राइटेरिया है, मिनिमम वहाँ पे चाहिए वो था 10,500 की डिप्रेशन पर आवर चाहिए। इसका मतलब ये हो जाता है कि 175 पर मिनट। और तो कोई भी जो स्किल टेस्ट होगा वो 10 मिनट्स का होगा पैसेज का, तो आप जान सकते हो कि 1750 की डिप्रेशन पर मिनट होना चाहिए अकॉर्डिंग टू नोटिफिकेशन, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे फिर चलते हैं। तो हमने जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे और क्वेरीज थे रिलेटेड टू द टाइपिंग टेस्ट उसको कवर करने की कोशिश की है। और भी जितने अगर कोई क्वेरीज होंगे तो आप प्लीज़ कमेंट में पूछना, और मैं उस पर ट्राई करूँगा वीडियोस बनाने का। एंड और ऐसा है कि अगर आप इस टाइपिंग टेस्ट को क्लियर करना चाहते हैं तो देन आपको वन थिंग हमेशा माइंड में रखना पड़ेगा, अभी जब तक स्किल टेस्ट का एग्ज़ाम है, कि आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा एटलीस्ट 2 to 3 आवर्स पर डे विथ डेडिकेशन। हिंदी और इंग्लिश का अपने अपने टाइम को बांट कर आपको डेली प्रैक्टिस करना पड़ेगा इफ़ यू वांट टू क्वालिफाई दिस एग्ज़ामिनेशन, ठीक है। और एंड इन लास्ट, ये जो आपका डेडिकेशन होगा, ओके, आपका ये जो डेडिकेशन होगा, आपको डेडिकेशन विल टेक यू टू द सिलेक्शन, ठीक है। तो दिस इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। अगर आपको लगता है कि आप सेफ स्कोर को पार कर रहे हो और उसके करीब आ रहे हो, तो आप प्लीज़ एटलीस्ट 2 to 3 आवर्स टाइपिंग टेस्ट को दो विथ डेडिकेशन। एंड वेरी इम्पॉर्टेंट है ये फॉर NVS एग्ज़ामिनेशन ऑफ स्किल टेस्ट, ठीक है। सो इस वीडियो में हमने ट्राई किया था जितने भी मतलब इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको कवर करने का रिलेटेड टू टाइपिंग टेस्ट ऑफ NVS LDC 2019। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, लाइक करो इस वीडियो को, एंड प्लीज़ शेयर करो फ्रेंड्स के साथ, ओके। नाउ इन लास्ट study info, please subscribe and share it with friend please। and also thanks a lot for इस तरह का प्यार आप लोग दे रहे हो वीडियोस में, सो तहे दिल से शुक्रिया फॉर दिस। एंड प्लीज़ आप लोग इसी तरह का प्यार देते रहो इस चैनल को। एंड ये चैनल जो आपका चैनल है, हमारा चैनल है, वो ऑन द टॉप हो जाए। सो दिस इज़ द लास्ट and thanks for watching this video, so please subscribe my channel and share it with friend, okay, bye, take care।